भाई ये सामने जो ट्रक जा रहा है ना पार्सल वाला, ये चल रहा था बीच की लाइन में, और उधर जिस तरफ पेड़ है उस वाली लाइन में जा रही थी दूसरी गाड़ी। तो मैंने इस ट्रक को कंडक्टर साइड से जब ओवरटेक किया तो इसकी बैंड के सामने आ गया ये। भाई साहब मैं पूरा हिल गया एकदम से, नीचे से ऊपर तक भाई साहब मेरा सब कुछ हिल गया कि बैंड के दिन मैंने यार ये रॉन्ग साइड में कहां से डिपर मारते हुए आ रहा है यार। ये समझ लो भाई साहब मैंने आंगा तो नहीं गाड़ी में, बाकी भाई साहब कोई कसर नहीं रही, मेरी आंख फटी फटी रहेगी बैंड से, ये कहां से आ गया यार साला। भाई साहब हालत खराब होगी मेरी। अब इसकी फिर मैंने यार वीडियो बनाता हूँ इसकी। देखो अब ये दिखने में बिल्कुल ऐसा लग रहा है बैंड कहीं से कोई टोचन होके जा रहा है ये, और इसके आगे कोई दूसरी गाड़ी है जो इसको टोचन करके ले जा रही है, फटके हाथ में आ गई भाई साहब।